سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهماني الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى عنه قال باب من الإيمان أن يحب لأخيه ما يحب لنفسه وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن حسين المعلم قال حدثنا قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد باب من الإيمان أن يحب لأخيه ما يحب لنفسه. یہ باب ہے اس بارے میں کہ ایمان میں سے یہ بھی ہے کہ اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. امام بخاری نے اس سے پہلے ایک باب قائم کیا تھا باب من سلم المسلمون من لسانه ویدی، جس میں یہ بتانا چاہا کہ ایمان میں کم سے کم یہ بھی ضروری ہے کہ کسی کو تکلیف نہ پہنچائے. اس کے بعد باب آیا تھا اطعام الطعام من الاسلام، دوسروں کو کھانا کھلانا بھی اسلام کا تقاضا ہے. اس میں بتایا کہ نہ صرف یہ کہ تکلیف نہ پہنچائی جائے بلکہ اس سے آگے بڑھ کر دوسروں کو نفع پہنچانے کی بھی کوشش کرنا ایمان میں ہے، اسلام میں داخل ہے. اس میں مواساط کا ذکر تھا. اب یہاں پر باب قائم کرتے ہیں، ایمان کا ایک تقاضا یہ ہے کہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. اس کے اندر مساوات کا ذکر ہے. ترتیب پہلے تو یہ ہے کہ تکلیف نہ دو، کم سے کم ایمان میں یہ داخل. اس سے آگے یہ ہے کہ آگے بڑھ کر لوگوں کو نفع پہنچاؤ، کھلاؤ پلاؤ، ان کے دل کو راحت پہنچاؤ، سلام پیش کرو. اب یہاں پر باب قائم کر رہے ہیں، اس سے بھی آگے یہ ہے کہ اپنے لیے جو پسند کرتے ہیں اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند کرو، لہذا کھلاؤ پلاؤ یا کچھ دو تو اپنے لیے جیسی اچھی سے اچھی اور پسندیدہ چیز پسند کرتے ہو ویسے ہی دوسروں کے لیے بھی پسند کرو، اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند کرو. یہ ہو گئی باب سے مناسبت. اور اس باب میں بھی امام بخاری وہی مقصد پیش نظر رکھے ہوئے ہیں کہ دیکھو یہ بھی ایمان کا تقاضا ہے کہ آدمی اپنے لیے جو پسند کرتا ہے اپنے بھائی کے لیے پسند کرے. اس سے ایمان بڑھتا ہے، ایمان میں کمال پیدا ہوتا ہے، ایمان میں جمال پیدا ہوتا ہے. لہذا جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ نیکیوں کے کرنے سے نہ ایمان میں کچھ بڑھوتری ہوتی ہے نہ گناہ کے کرنے سے گھٹوتی ہوتی ہے، جیسے کہ مرجیہ کہتے ہیں، ان کا یہ خیال اور ان کا یہ بیان غلط ہے. اس کے لیے امام بخاری نے یہ باب قائم کیا. اور اس کے اندر حدیث ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے کہ انہوں نے کہا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے.
देखिए इसके अंदर आया है ला युमिनू, उलमा कहते हैं ला युमिनू ईमानन कामिलन, तुम में से कोई ईमान वाला नहीं हो सकता, ईमान कामिल वाला। तो लिहाजा ईमान कामिल तकाजा करता है इस बात का कि आदमी जो चीज अपने लिए पसंद करता है वही दूसरों के लिए भी पसंद करे। और यहां पर मा युहिब्बु, जो अपने लिए पसंद करता है वही दूसरे के लिए पसंद करे से मुराद अच्छाई है। कोई अच्छी बात जो अपने लिए पसंद करता है वही दूसरों के लिए पसंद करे, ये नहीं कि जो अपने लिए कोई बुरी चीज पसंद करता है। जैसे बहुत सारे लोग सिगरेट पीते हैं और वो कहने लगे मुझे सिगरेट बहुत पसंद है, इसलिए भाई मेरे यहां दावत है, शिराज है सिगरेट की, आइए पीजिए, ये मुराद नहीं है। अब कोई कहने लगे कि देखो मुझे जो पसंद है वही मैं अपने भाइयों को पेश कर रहा हूं और इसी की दावत देता हूं, ये मुराद नहीं है। और ये मुराद ना होने और यहां अच्छाई मुराद होने की दलील नसाई के अंदर यही हदीस आई है, तो वहां पर एक लफ्ज का इजाफा है। उस रिवायत में है मा युहिब्बु लिनफ्सिही मिनल खैर, बात साफ हो गई, हदीस ने तशरीह कर दी कि मुराद क्या है। लिहाजा अगर किसी आदमी को कोई गंदी चीज पसंद है, नाजायज चीज पसंद है, कोई बुरी चीज पसंद है और उसे कोई बुरी इल्लत लगी हुई है, बुरी आदत पड़ी हुई है, वो आदत बुरी और गलत अंदाज की चीज दूसरों के लिए पसंद करना मुराद नहीं है। जो अच्छाई की चीज है उसके अंदर यह है कि वही दूसरों के लिए पसंद करे। और फिर इसका जो मफहूम सामने आता है वो ये है, बाज़ उलमा कहते हैं कि जैसे अपने लिए आदमी पसंद नहीं करता कि कोई उसके साथ हसद करे, इसी तरह हमें भी चाहिए कि हम किसी के साथ हसद न करें। यह मफहूम है ला युहिब्बु हत्ता युहिब्बा लियाखीही मा युहिब्बु लिनफ्सिही, अपने लिए पसंद करता है कि मेरे साथ कोई हसद करने वाला हसद न करे, मेरी चीजें छीनने की कोशिश न करे, मेरी इज्जत और मेरी किसी अच्छाई को तबाह न करे। इसी तरह हमको भी चाहिए कि किसी और के साथ भी हम ऐसा सलूक न करें जो हम अपने लिए पसंद नहीं करते। बाद उलमा कहते हैं कि यहां कोई खास चीज मुराद नहीं है कि मुझे मसलन ये कपड़ा पसंद है यही मैं दूसरे को दूं, बल्कि यहां मुराद है जिंदगी के आम हालात के अंदर एक आदमी अपने लिए जो खूबियां जो अच्छाइयां जो भलाइयां पसंद करता है वही दूसरे के हक के अंदर भी जज्बा रखे। मसलन आदमी यह चाहता है कि मेरे साथ इज्जत का मामला करें लोग, लिहाजा मुझे चाहिए कि मैं भी दूसरों के साथ इज्जत वाला ही मामला करूं, मैं किसी की तौहीन ना करूं, किसी के साथ बुरा अंदाज इख्तियार ना करूं। इसी तरह एक आदमी चाहता है कि मुझे नुकसान ना पहुंचाया जाए, अपने लिए पसंद करता आदमी कि मुझे कोई नुकसान ना पहुंचे, नुकसान पहुंचाया ना जाए। लिहाजा हमारी तरफ से भी ये कोशिश होनी चाहिए कि हम किसी के लिए कोई ऐसा अमल ना करें, ऐसा बर्ताव ना करें जिससे कि दूसरे का नुकसान हो जाए। अब वो नुकसान चाहे जानी हो, चाहे माली हो, चाहे इज्जत और आबरू के एतबार से, किसी तौर पर भी किसी को नुकसान न पहुंचाया जाए, इसलिए कि आदमी अपने लिए यही चाहता है। और बाद उलमा इससे आगे बढ़कर यह भी कहते हैं कि जो चीज अपने लिए पसंद करता है यानी कोई खास चीज खाने की पीने की वगैरह वगैरह वही दूसरों के लिए भी पसंद करे। लेकिन जाहिर बात है यह मफहूम लेंगे तो बड़ी दिक्कत पेश आएगी कि आप जो कपड़े पहनते हैं वही
दूसरों को दे, जिस तरह का घर आप रखते हैं दूसरों को वही दे दे, तो इसके अंदर बड़ी दिक्कत है। और शरीयत का मुतालबा ऐसा सख्त नहीं हो सकता, लिहाजा उलमा में से अक्सर बेशतर हजरात वो मफहूम बयान करते हैं जो इससे पहले अर्ज किया गया, ये नहीं बयान करते कि जो चीज पसंद है वही भी आईनी ही दे दी जाए या उसी तरह की चीज दी जाए, इसलिए कि इसके अंदर दिक्कत पेश आती है। और शरीयत मुतहरा ऐसा हुक्म नहीं लगा सकती जिसके अंदर के इंसान कुछ दिक्कत में परेशानी में पड़ जाए। हाँ, कोई ऐसा करे तो ठीक है, नाजायज तो वो भी नहीं है, लेकिन यहां जो मतलब है वो मतलब ये है जो अभी अर्ज किया गया। बाकी अगर एक आदमी को एक चीज मसल कलम पसंद है एक अंदाज का, वो अपने पास उसको रखता है, उसको इस्तेमाल करता है, वो किसी और को देने के लिए राजी नहीं होता, तो वह इस हदीस के खिलाफ नहीं होगा। अगरचे बाज़ उलमा इस तरह की भी बात करते हैं, लेकिन इसको समझिए कि यह बहुत ऊंचे दर्जे की बात है, तो इसके अंदर भी हमें दर्जात मान लेना पड़ेगा। एक वो दर्जा है जो अभी अर्ज किया गया, एक उससे ऊपर वाला दर्जा है जिसके अंदर यूं किया जाए जैसे बाद बुजुर्गों के बारे में लिखा है कि उनके घर में चूहे थे, तो किसी ने उनको मशवरा दिया कि आप बिल्ली पाल लें तो चूहे भाग जाएंगे। उन्होंने कहा चूहे बिल्ली पालूं तो चूहे भाग जाएंगे? उन्होंने कहा हाँ भाग जाएंगे, आपको अमन और सलामती मिल जाएगी। उन्होंने कहा बिल्ली से डरकर जब चूहे भागेंगे तो मेरे पड़ोसी के हम भागेंगे? जब मुझे ये पसंद नहीं है कि मेरे घर में चूहे रहे, तो मैं बिल्ली पालकर इसका बायस क्यों बनूं कि दूसरे के पास वो चले जाए और उसको परेशान करें। बल्कि एक इसी कबील का वाकया मैंने कहीं पढ़ा था कि कोई साहब थे, कोई बुजुर्ग, उनकी बीवी बहुत नाफरमान थी, बहुत गलतकार थी, बहुत तंग होते थे वो, तो उन्होंने उनको किसी ने मशवरा दिया कि आप इसको तलाक क्यों नहीं दे देते? उन्होंने कहा हाँ कभी कभी ख्याल तो आता है, लेकिन मान एक और ख्याल भी आता है, वो ख्याल ये होता है कि अगर मैं इसे तलाक दे दूं तो किसी और के पास ये जाएगी और उससे यहां शादी हो जाएगी, तो फिर उस बेचारी को सताएगी, तो मैं क्यों इसे तलाक देकर किसी और के हवाले करूं कि उसको तकलीफ पहुंचाए, इसलिए वही तकलीफ मैं ही गवारा कर लेता। अब ये मरातिब आलिया बहुत ऊंचे दर्जे के लोगों की बात हो सकती है, लेकिन आम हालात के अंदर इसका वो मफहूम है जो अभी आपके सामने अर्ज किया गया। चलिए आगे। رسول صلى الله عليه وسلم من الإيمان وبه قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده وبه قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن علية عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم حا وحدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. باب حب الرسول من الإيمان. رسول أكرم صلى الله عليه وسلم سے محبت رکھنا یہ بھی ایمان میں سے ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ترقی کر رہے ہیں ابواب میں، درجات اوپر کی طرف لے جا رہے ہیں. ایک اوپر بتایا کہ جو اپنے لیے پسند کرے وہی دوسرے بھائی کے لیے پسند کرے، اب ایک درجہ اور بڑھاتے ہوئے فرماتے ہیں حب الرسول من الایمان،
अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करना ये भी ईमान है, बल्कि ये ईमान की जान है, मुसलमान की जान है। मुसलमान हर चीज़ को लुटा सकता है, हर चीज़ को छोड़ने पर राजी हो सकता है, जान का, माल का, इज्जत का, आबरू का नुकसान बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन वो अल्लाह के रसूल से मोहब्बत के सिलसिले में कोई किसी के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकता। वो इसके लिए हर तरह की कुर्बानी देने के लिए तैयार हो जाता है। इसलिए फरमाया हुब्बुर रसूल मिनल ईमान। जब आदमी एक आदमी के साथ ये सुलूक करता है, और ये सुलूक करना ईमान का तकाजा है कि जो अपने लिए पसंद करे वही दूसरे के लिए पसंद करे, तो जो अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करता है तो वो अपनी जान माल सब कुछ उसके पीछे लगा देता है। तरक्की हो रही है इसमें, इसलिए वो तो मामूली दर्जे की चीज़ें होती है, खाने की चीज़, पीने की चीज़ या दूसरी कुछ चीज़ें, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का मामला आता है तो वहां पर आदमी हर चीज की कुर्बानी देता है, जान की भी देता है जान की जरूरत पड़े, माल की भी देता है माल की जरूरत पड़े, इज्जत और आबरू की भी देता है इज्जत और आबरू की पड़े या और कोई चीज की बढ़ जाए। इसलिए यहां हुब्बुर रसूल का जिक्र किया, हुब्बुर रसूल मिनल ईमान, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत रखना भी ईमान में से। उसके बाद दो रिवायतें जिक्र की, एक हजरत अबू हुरैरा से और दूसरी हजरत अनस बिन मालिक से, और हजरत अनस बिन मालिक की रिवायत दो तरीक से बयान की, इसीलिए बीच में हा आया, यानी सनद की तहवील हो रही। पहली हदीस हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से, उन्होंने कहा अन्न रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال والذي نفسي بيده لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده। कसम है उस जात की जिसके कब्जे में, जिसके हाथ में मेरी जान है। जाहिर बात है जिसके हाथ में हमारी जान है वो कौन? अल्लाह। अल्लाह की कसम खाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और फरमाया ला यूमिन अहदुकुम, तुम में से कोई ईमान वाला नहीं हो सकता, हत्ता अकून अहब्बा इलै, यहां तक कि मैं हो जाऊं उसके नजदीक महबूब तर, मिन वलदिही व वालिदिही, उसके वालिद से भी ज्यादा और उसके वलद से भी ज्यादा, वालिदैन से भी ज्यादा और अपनी औलाद से भी ज्यादा मैं उसकी निगाह में महबूब तर न बन जाऊं, उस वक्त तक कोई आदमी ईमान वाला नहीं हो सकता। उलमा कहते हैं यहां ला यूमिनु के वही माने हैं जो ऊपर बताए, ला यूमिनु अहदुकुम ईमानन कामिला, इसलिए कि तमाम चीजों से ज्यादा मोहब्बत रखना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये ईमान कामिल के लिए जरूरी है। नफ्स ईमान के लिए नफ्स मोहब्बत जरूरी है, कमाल ईमान के लिए कमाल मोहब्बत जरूरी है। यहां कमाल मोहब्बत का जिक्र आया इसलिए उलमा ने कहा ला यूमिनु अहदुकुम ईमानन कामिला, बाकी अल्लाह के रसूल से नफ्स मोहब्बत वो तो ईमान का ऐसा लाजिमा है जो उससे कभी मुनफक हो ही नहीं सकता। कोई आदमी अल्लाह पर ईमान रखता हो तो रसूल की मोहब्बत के बगैर ईमान का तसव्वुर क्या है? नामुमकिन बात है। जब ईमान लाते हैं तो जाहिर बात है अल्लाह के रसूल को मानना भी है, अल्लाह को मानना भी है। जब अल्लाह को मानेंगे तो अल्लाह की मोहब्बत भी जरूरी, और अल्लाह को, अल्लाह के रसूल को मानेंगे तो अल्लाह के रसूल की मोहब्बत भी जरूरी। इसलिए नफ्स मोहब्बत नफ्स ईमान के लिए तो जरूरी, कमाल मोहब्बत कमाल ईमान का तकाजा है, और उसी को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला यूमिनु अहदुकुम हत्ता कुन अहब्ब इलैहि मिन वालिदिहि व वलदिहि। इसमें वालिद और वलद का जिक्र है।
और अगली रिवायत के अंदर इजाफा है वन नासी अजमाइन का। चुनाचे हजरत अनस बिन मालिक की रिवायत आगे आ रही है, उसके अंदर है कि उन्होंने कहा قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين। कि तुम में से कोई आदमी मोमिन कामिल उस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक कि मेरी जात उसके नजदीक उसके वालिद से और उसकी औलाद से और तमाम के तमाम लोगों से ज्यादा महबूब न बन जाए। इसके अंदर वन्नासी अजमाइन का इजाफा भी है। तो मालूम हुआ कि वालिद और वलद का जिक्र वहां पर इसलिए किया गया था कि उसकी अहमियत थी, बाकी मुराद है तमाम चीजों की मोहब्बत, तमाम लोगों की मोहब्बत, अल्लाह के रसूल की मोहब्बत के सामने मगलूब होनी चाहिए और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत तमाम दुनिया के इंसानों हत्ता के वालिदैन से भी ज्यादा हत्ता के अपनी औलाद से भी ज्यादा होनी जरूरी है। आम लोग एक है वालिदैन एक है औलाद, जाहिर बात है वालिदैन से ज्यादा मोहब्बत होती है आम लोगों की मोहब्बत के मुकाबले में और बच्चों से मोहब्बत भी सब लोगों की मोहब्बत से ज्यादा होती है वालिदैन के कल्ब में, इसलिए इन दोनों की तख़सीस कर दी ऊपर की रिवायत में और दूसरी जगह पर तमाम लोगों का जिक्र कर दिया वन्नासी अजमाइन। मालूम हुआ तमाम लोगों की मोहब्बत से ज्यादा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत होनी चाहिए, यह मोहब्बत गालिबा का मुतालबा है, महज मोहब्बत का नहीं है, मोहब्बत गालिबा का मुतालबा है और कुरान करीम के अंदर भी यह मुतालबा आया है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है कुल इन कान आबाउकुम व अबनाउकुम व अज़वाजुकुम وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليه يعني برا أحب إليه من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره। أي نبي عليه السلام آپ کہہ دیجئے کہ اگر تمہارے والدین یا تمہاری اولاد या तुम्हारे भाई बंद या तुम्हारी बीवियां या तुम्हारे अमवाल या तुम्हारी तिजारत या तुम्हारे मकानात जिसमें तुम रहते हो, ये सब चीजें अगर तुम्हें अल्लाह से ज्यादा प्यारी हैं, अल्लाह के रसूल से ज्यादा प्यारी और अल्लाह के रास्ते में जिहाद से ज्यादा महबूब हैं, फतरबसू तो इंतजार करो हत्ता याति अल्लाह, यहां तक कि अल्लाह का हुक्म आ जाए। उलमा कहते हैं कि अल्लाह के हुक्म से मुराद है अल्लाह का अजाब। मालूम हुआ कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत गालिब होनी चाहिए, इसका मुतालबा किया गया है, ऐसी मोहब्बत होनी चाहिए तब आदमी कमाल ईमान के दर्जे को पहुंचता है। ये दो रिवायतें हमारे सामने हैं, इसके अंदर मोहब्बत का जिक्र आया है, मोहब्बत की तफसीर और उसकी तकसीम अगले बाब के अंदर अर्ज करूंगा। इस बाब से इत्तिबात साबित हो गई कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम से मोहब्बत मोहब्बत गालिबा चाहिए और तमाम लोगों की मोहब्बत से ज्यादा, यहां तक के वालिदैन की मोहब्बत से ज्यादा भी और अपनी औलाद की मोहब्बत से ज्यादा अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम से मोहब्बत होनी चाहिए, यह इसमें मुतालबा आया। यहां पर एक छोटा सा सवाल है कि इस रिवायत के अंदर वलद का वालिद का वन्नासी अजमाइन का जिक्र तो है लेकिन अपने नफ्स का जिक्र मौजूद नहीं। वालिद से ज्यादा महबूब होनी चाहिए अल्लाह के रसूल की जात, बच्चों से ज्यादा महबूब होनी चाहिए अल्लाह के रसूल की जात, तमाम दुनिया के इंसानों से ज्यादा महबूब होनी चाहिए अल्लाह के रसूल की जात, लेकिन हमारे नफ्स से इसका जिक्र इसके अंदर नहीं आया। इसका जवाब यह है
कि एक रिवायत के अंदर उसका भी जिक्र मौजूद है, अगरचे इस रिवायत में ना हो लेकिन दूसरी रिवायत के अंदर इसका जिक्र मौजूद है। और बाज़ उलमा ने यह जवाब दिया कि वन्नास में वो भी आ गया, हर इंसान का अपना अपनी जात वो वन्नास के अंदर आ गई, वो भी तो नासी है ना, नास में तो वो भी दाखिल है, हम सब उसके अंदर दाखिल है, तो लिहाजा हर आदमी का नफ्स उसके अंदर दाखिल है, इसलिए अलग से जिक्र करने की जरूरत न थी। चुनाचे एक हदीस में आता है कि हजरत सैयदना उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, मैं महसूस करता हूं कि मुझे आपसे बड़ी मोहब्बत है, मेरे वालिदैन से ज्यादा, मेरी औलाद से ज्यादा, लेकिन यह मैं महसूस नहीं करता कि मुझे आप मेरी जात से भी ज्यादा महबूब आप हैं, यह मुझे महसूस नहीं होता। वालिदैन से ज्यादा आपको चाहता हूं, बच्चों से ज्यादा आपको चाहता हूं, लेकिन मुझे यह नहीं मालूम होता कि मेरी जात से भी ज्यादा आप मुझे महबूब हैं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तक तुम अपनी जात से ज्यादा मुझे महबूब न रखोगे तब तक तुम्हारा ईमान ईमान नहीं, यानी कामिल ईमान नहीं। इसके अंदर तस्वीर मौजूद है कि नफ्स से भी ज्यादा, अपने आप से भी ज्यादा अल्लाह के रसूल को महबूब समझना चाहिए। उसके बाद है कि जब अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया तो हजरत उमर कहने लगे कि हां मुझे अल्लाह के रसूल आपकी जात मेरी जात से भी ज्यादा महबूब है। यह है हदीस। इस हदीस पर बज़ाहिर एक सवाल पैदा होता है कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पहले तो कहा कि मुझे यह महसूस होता है कि मेरी जात के मुकाबले में आपकी जात मुझे ज्यादा महबूब नहीं, लेकिन जब अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तुम्हारा ईमान उस वक्त तक कामिल ना होगा जब तक कि मुझे अपनी जात से भी ज्यादा महबूब ना रखो, तो उन्होंने फौरन अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह मुझे महसूस होता है कि मेरी जात से ज्यादा मुझे महबूब है। तो एक मिनट में क्या तब्दीली हो गई? इसका एक जवाब उलमा ये देते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आकर एक छुपी हुई हकीकत उनके सामने खुल गई थी। हकीकत यह थी कि हजरत उमर के जहन में ऐसा था कि मुझे अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की जात अपनी जात से ज्यादा महबूब नहीं है, हालांकि ऐसा नहीं था। बाज वक्त ऐसा होता है कि मोहब्बत होती है लेकिन अंदर छुपी हुई होती है, हजरत उमर को भी महसूस नहीं हो रही थी, लेकिन जब अल्लाह के रसूल ने यह फरमाया कि भाई जब तक मेरी जात तुम्हारे नजदीक अपनी जात से ज्यादा महबूब ना हो जाए तुम्हारा ईमान कामिल नहीं हो सकता, तब उन्होंने गौर किया तो तब उनको महसूस हुआ कि हां भाई मेरे अंदर तो अल्लाह के रसूल की मोहब्बत इस दर्जे को पहुंची हुई है कि मेरी जात से भी ज्यादा। तो सिर्फ इतनी बात है, यह पहले एहसास नहीं हो रहा था, अल्लाह के नबी के कहने के बाद जब गौर किया तो एहसास हो गया। ऐसा हो सकता है कि जो है महसूस नहीं होती एक बात, लेकिन बाद में कुछ ऐसे हालात पैदा होते हैं कि उसकी वजह से उसका एहसास होने लगता है। एक बुजुर्ग के पास एक साहब तशरीफ ले गए, हाजिर हुए और कहने लगे कि मुझे तो ऐसा मालूम होता है कि मेरे वालिदैन से ज्यादा मुझे अल्लाह और अल्लाह के रसूल महबूब नहीं, मुझे ऐसा महसूस होता है। तो उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, तशरीफ रखिए, बातें करेंगे कुछ। उसके बाद उन्होंने बातचीत शुरू की और कहा कि आपके वालिद, पहले तो उन्होंने जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तस्करा छेड़ दिया, आपके अहवाल, आपके खसाइल, आपके शमाइल, आपके खसूसियात, आपके कमालात, आपके अखलाक, ये सब चीजें बयान करने शुरू कर दिए।
वो साहब बड़े अदब के साथ सर झुका के सुनते रहे सुनते रहे सुनते रहे और आंखों से उनके आंसू भी जारी हो गए। कहते कहते एकदम उन्होंने रोक दिया और कहने लगा, अरे मैं क्या बोल रहा था, अरे भाई आपके जरा वालिद के बारे में जरा बताइए ना। इतना कहते ही वो आदमी एकदम कहने लगा, हजरत हुजूर के सामने मेरे बाप का तस्करा, हुजूर का जिक्र छोड़कर मेरे बाप का तस्करा, एकदम कहने लगा। उन्होंने कहा, अभी तो आप कह रहे थे कि हुजूर से ज्यादा आपके बाप की मोहब्बत आपके दिल में है। उन्होंने कहा, नहीं अब मुझे अंदाजा हो गया कि नहीं, अल्लाह के रसूल ही की मोहब्बत ज्यादा। तो देखो उन्होंने एक अंदाज से उनको बता दिया कि नहीं, हकीकत यह है कि तुम्हारे दिल में भी अल्लाह के रसूल ही की मोहब्बत ज्यादा, लेकिन बाज वक्त छुपी रहती है, वक्त आता है तो जाहिर होती है, वक्त आता है तो उसका इजहार होता है, वरना आम हालात में छुपी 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 सी रहती है। तो इसी तरीके पर हजरत उमर रजी अल्लाह अनु का मामला हुआ कि उनके दिल में अल्लाह के रसूल ही की मोहब्बत थी अपनी जात से भी ज्यादा, लेकिन कुछ वजह से एहसास नहीं हो रहा था। अल्लाह के रसूल की खिदमत में आने के बाद, आपकी बात सुनने के बाद, जब उन्होंने अपने दिल के ऊपर गौर किया तब उनको समझ में आया कि नहीं, वाकई मुझे तो अल्लाह के रसूल की मोहब्बत मेरी जात से भी ज्यादा है। ये उलमा ने इसका जवाब दिया। बाद और उलमा ने इसका एक और जवाब दिया, उन्होंने कहा, हजरत उमर ने जब ये कहा कि मैं आपको चाहता हूं मेरे वालिदैन से ज्यादा, मेरे बच्चों से ज्यादा, लेकिन आपकी जात मेरे नजदीक मेरे नफ्स से ज्यादा महबूब नहीं है। लेकिन अल्फाज जो आए हैं उसमें यूं है कि जो है इल्ला मिन नफ्सी, मैं अपने वालिदैन से ज्यादा और बच्चों से ज्यादा आपको चाहता हूं, इल्ला मिन नफ्सी, लेकिन मेरी जात से ज्यादा नहीं। यहां पर आया इल्ला मिन नफ्सी। बाज उलमा इसका जवाब देते हैं कि इल्ला मिन नफ्सी कहकर जो उन्होंने ये फरमाया, इसका यह मतलब नहीं है कि मेरे नजदीक आपकी जात मेरे नफ्स से ज्यादा महबूब नहीं है, यह मफहूम नहीं है इसका। वो ये कह रहे हैं कि मेरे नजदीक या रसूल अल्लाह आपकी जात मेरे वालिदैन से ज्यादा महबूब है, मेरे बच्चों से ज्यादा महबूब है, मैं ये कहता हूं मगर मेरी जात के बारे में नहीं बोलता। समझ में आया? यानी इस्तिस्ना करके दावे से परहेज कर रहे हैं। असल में ये थोड़ा ही बोल रहे कि नहीं है मोहब्बत, बोलना ये चाह रहे हैं, इसका दावा नहीं करता। ये तवाज़ो की वजह से है, अल्लाह के रसूल के सामने ऐसा दावा करने से उनको एहतियात का तकाजा ये मालूम हुआ कि ऐसा दावा न करे। बाज़ वक्त इंसान सब कुछ करता है लेकिन उसके बावजूद भी जो है दावा नहीं करता। तो हजरत उमर ने दावे से परहेज किया और कहा कि मैं मेरे नफ्स के बारे में नहीं बोलता। तो इल्ला मिन नफ्सी से यह माना नहीं है कि मुझे मोहब्बत नहीं है, बल्कि इसका माना यह है कि मैं इसका दावा नहीं करता। इस्तिस्ना कर दिया उन्होंने, गोया कि वो शक्ल मस्कूत अनहू है, यानी उसके बारे में कोई बात नहीं कही उन्होंने। लेकिन जब अल्लाह के रसूल ने कहा कि यह भी तुम्हें कहना होगा, इसका भी इजहार करना होगा, इस बात पर भी तुम्हें जो है पूरी तरह कहना होगा कि अपनी जात से ज्यादा मुझे तुम महबूब रखते हो, तब उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह मैं ये कहता हूं कि आपकी जात मेरे नजदीक मेरे नफ्स से भी ज्यादा महबूब है। बाज़ उलमा ने यह भी जवाब दिया है। तो बहरहाल इससे मालूम हुआ कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की जात और अल्लाह की जात महबूब तर होनी चाहिए एक मोमिन बंदे के पास तमाम की तमाम दुनिया की चीजों के मुकाबले में, यहां तक के वालिदैन के मुकाबले में भी और जो है औलाद के मुकाबले में। यह है जो इस बाप के अंदर बताया गया समझाया गया। अगला बाप पढ़िए। बाब
الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. باب حلاوة الإيمان, ایمان کی حلاوت اور ایمان کی مٹھاس کا بیان. اس کے اندر حدیث لائے ہیں اور یہ بھی حضرت انس بن مالک سے ہے, کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاث من کن فیہ وجد حلاوت الایمان, تین چیزیں ہیں, یا تین سے مراد خصال ثلاث, تین خصلتیں, یا ثلاث خصال اضافت کے ساتھ, یا تو اضافت کے ساتھ پڑھیں گے ثلاث خصال, خصال کو محذوف مانو اور اس کو بنا دو مضاف الیہ, یا اس کے پہلے خصال کو محذوف مانو اور ثلاث کو بنا دو اس کی صفت, خصال کو بنا دو موصوف. جب یہ موصوف صفت بن جائے گا یا اضافت کے ساتھ اس کو پڑھا جائے گا تو اس کے اندر ایک قسم کی تخصیص پیدا ہو جائے گی اور یہ نکرہ مخصصہ بن جائے گا, اور نکرہ مخصصہ کو مبتدا بنانا جائز ہوتا ہے, جیسے کہ آپ نے نحوی کتابوں کے اندر پڑھا ہو. اس لیے یہاں پر یہ جو ہے تعبیر کی گئی ثلاث من کن فیہ وجد حلاوت الایمان, تین باتیں ہیں, تین خصلتیں ہیں کہ جس کے اندر بھی یہ تین چیزیں پائی جائیں وجد حلاوت الایمان, وہ اپنے دل کے اندر ایمان کی حلاوت محسوس کرے گا. کہتے ہیں تین چیزیں ایسی ہیں من کنہ فیہ, کہ جس کے اندر بھی یہ ہو. کنہ کی ضمیر انہی ثلاث کی طرف جا رہی ہے, جس آدمی کے اندر بھی یہ تین باتیں پائی جائے وجد حلاوت الایمان تو وہ آدمی ایمان کی مٹھاس پائے گا. کیا تین باتیں؟ پہلی بات ان یکون اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما, پہلی بات یہ کہ اللہ اور اللہ کا رسول اس کے نزدیک تمام چیزوں سے زیادہ محبوب ہو, احب الیہ اس کے نزدیک محبوب ہو, مما سواہما اللہ اور اللہ کے رسول کے ما سوا تمام چیزیں, کوئی بھی چیز ہو. اس کے اندر والدین آ گئے, اس کے اندر بیوی بچے آ گئے, اس کے اندر خاندان والے آ گئے, اس کے اندر تمام رشتہ دار آ گئے, اس کے اندر تمام دوست احباب آ گئے, اس کے اندر بڑے چھوٹے سب آ گئے, اس کے اندر تمام چیزیں آ گئی, سب کی سب چیزوں کے مقابلے میں اللہ اور اللہ کے رسول کی ذات محبوب تر ہو, احب الیہ. یہ بات جس کے اندر پائی جائے گی اسے ایمان کا مزہ ملے گا, ایمان کا مزہ ملے گا. اور دوسری بات وَأَن يُحِبَّ الْمَرْءُ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ, اور یہ کہ آدمی دوسرے آدمی سے محبت کرے لیکن محبت نہ کرے مگر صرف اللہ کی خاطر. ایک ہے اللہ کو چاہنا, رسول اللہ کو چاہنا, اور ایک ہے اللہ کے لیے کسی اور کو چاہنا. کہ کسی بندے کو محبوب رکھتا ہے, کسی بندے سے چاہت رکھتا ہے, کیوں؟ اللہ کی چاہت اور رسول اللہ کی چاہت کی وجہ سے. اس کو کہتے ہیں محبت للہ. پہلی محبت کا نام ہے محبت فی اللہ. ایک ہے محبت فی اللہ یعنی اللہ ہی سے محبت کرنا, اور ایک ہے محبت للہ اللہ کے لیے کسی اور سے محبت کرنا. ظاہر بات ہے کسی اور سے محبت کرے گا تو وہ نیک آدمی سے کرے گا, اس سے کرے گا جس سے کہ دینی فائدہ ہوگا, جس کے ذریعے اللہ کی محبت ملے گی, جس کے ذریعے دینی ترقیات نصیب ہوں گی, جس کے ذریعے علم دین حاصل ہوگا, جس کے ذریعے اپنی اصلاح ہوگی, تربیت ہوگی, اور جس کے ذریعے سے اللہ کی محبت کو پا لینے کا طریقہ سمجھ میں آئے گا. ایسے لوگوں سے محبت,
तो यहां अलमर जो आया है ना, ये मुतलकन किसी आदमी से मोहब्बत नहीं है, बल्कि उस आदमी से मोहब्बत जिससे मोहब्बत करने से ये फायदे मिलते हो, यानी उसकी मोहब्बत से इल्म दीन मिलता हो, अमल दीन मिलता हो, अल्लाह की मोहब्बत मिलती हो, रसूलुल्लाह की मोहब्बत मिलती हो, अखलाक सुधरते हो, बनते हो, ऐसे आदमी से मोहब्बत करना, इसका नाम है मोहब्बत लिल्लाह, अल्लाह के लिए मोहब्बत, ये दूसरी बात है। तो एक अल्लाह को चाहना, अल्लाह के रसूल को चाहना और इतनी चाहत रखना कि किसी और की इतनी चाहत ना हो, और दूसरे के किसी अल्लाह के नेक बंदे से मोहब्बत करना, और यह मोहब्बत सिर्फ अल्लाह की खातिर करना, यानी अल्लाह को पाने के लिए करना, यह दूसरी बात हुई। और तीसरी बात फरमाई, व अन यकरहा अन यऊद फिल कुफ्री कमा यकरहु अन युखज़फ फिन नार। और तीसरी बात यह है कि आदमी बुरा समझे कुफ्र की तरफ लौट जाने को, कुफ्र की तरफ लौट जाने को, इस तरह जैसे के आग में डाले जाने को बुरा समझता है। जाहिर बात है कोई ये चाहता है कि मुझे आग में डाल दिया जाए, जैसे आग में डाले जाने की कराहत और उसकी नफरत और उससे डर और खौफ, इसी तरीके पर कुफ्र की तरफ लौटने से भी उसको ऐसी ही नफरत आए। यहां पर यहूद का लफ्ज आया है, आधा यहूद वापस जाना, चूंकि इस जमाने में अल्लाह के रसूल ने यह बात फरमाई थी जबकि लोग कुफर से इस्लाम ला रहे थे, बेशतर सहाबा का हाल यही था कि उन्होंने इस्लाम कबूल किया तो कुफर से तौबा कर कुफर को छोड़कर इस्लाम में आए, तो उस जमाने के लिहाज से लफ्ज इस्तेमाल फरमाया कि कोई कुफर की तरफ लौटने को इसी तरह बुरा समझे जैसे कि आग में डाले जाने को बुरा समझता है। लेकिन चूंकि बाद के जमानों में हर आदमी पर यह बात सादिक नहीं आती जैसे हम लोगों पर नहीं आती, जो कुफर से आया था वो जाएगा वापस, उसके बारे में कहा गया कि कुफर की तरफ जाने को इस तरह बुरा समझे जैसे कि आग में डाले जाने को बुरा समझता है। अब सवाल यह है कि जो लोग इस्लाम ही में पैदा हुए तो उनके ऊपर तो यह बात साबित नहीं आती यहूदों की बात, इसलिए उलमा कहते हैं उनके बारे में इसका मिज़दाक यू होगा कि यहां यहूदों को यसीरों के माने मिले, यहूदों को यसीरों के माने में, वह अन यकरहा अन यसीर इलल कुफ्री। अब मतलब यह होगा कि कोई आदमी कुफ्र की तरफ जाने को बुरा समझे, लौटने को नहीं जाने को बुरा समझे, लौटने का इतलाक तो उस पर होगा जो कुफ्र से आया, जो कुफ्र में नहीं था अल्लाह ने उसे दौलत इस्लाम शुरू ही से अता कर रखी है, तो वहां यूं इसका मिज़दाक होगा कि वो आदमी कुफ्र की तरफ जाने को बुरा समझे, कुफर का तसव्वुर करे तो उसे ऐसा लगे जैसे कि आग में डाले जाने पर उसकी कैफियत और हालत होती है, यानी उसको बुरा समझता है, खतरनाक समझता है, डरता है, घबराता है, इसी तरह कुफर की तरफ जाने के बारे में वो ऐसे ही डरता, वो घबराता, परेशान होता है और उसकी तरफ जाने के लिए रत्ती बराबर जो है कोई बात नहीं होती, बल्कि उसकी तरफ जाने को बुरा समझता है। तो लिहाजा उन पर भी यह सादिका भी ये इस सवाल का जवाब हो गया कि भाई तीन बातों के बारे में हुजूर अब्दस सल्लम ने फरमाया है कि जिसके अंदर ये तीन बातें होती हैं उसे ईमान की हलावत मिलती है। अब दो बातें तो हमारे ऊपर सादिक आती है, तीसरी बात तो सादिक नहीं आती। उसका जवाब हो गया कि यहां पर ये माना होगा इस वक्त, तो लिहाजा तीनों बातें हमारे ऊपर भी सादिक आती हैं कि अल्लाह से मोहब्बत रखो, अल्लाह के रसूल से मोहब्बत रखो, गालिब मोहब्बत, और अल्लाह के नेक बंदों से मोहब्बत करो ताकि अल्लाह की मोहब्बत उनके जरिए हमको मिले, ये मोहब्बत लिल्लाह। और ये कि कुफ्र की तरफ जाने को
ऐसा बुरा समझो जैसे कि आग में डाले जाने को बुरा समझते हैं, तो फिर ये बात हमको भी मिल सकती है कि अल्लाह ईमान की हलावत अता फरमाएंगे। यह है हदीस पाक। इस हदीस पाक में हलावत ईमान का बयान आया है। इमाम बुखारी ने इसी से बाब कायम किया, बाबू हलावत ईमान। ऊपर जिक्र था हुब्बे रसूल का, हुब्बे रसूल के बाद ये बाब कायम करके इमाम बुखारी ये बताना चाहते हैं कि ईमान की हलावत अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत के नतीजे में मिलती है। इसलिए पहले तो हुब्बे रसूल का बयान आया, इसे कि हुब्बे रसूल हलावत ईमान का सबब है, हलावत ईमान का बाइस है। अब उसके बाद ये बाब लाकर बता रहे हैं कि जो अल्लाह के रसूल से मोहब्बत रखेगा उसे यह नतीजा मिलेगा। इसे अल्लाह के रसूल से मोहब्बत रखो, अल्लाह से मोहब्बत रखो, ये ईमान का तकाजा है। जब इस तकाजे को पूरा करोगे तो तुम्हें ईमान की चाशनी और ईमान की हलावत मिलेगी। और ईमान की हलावत मिलना जाहिर बात है खूबी की बात है, कमाल की बात है, ईमान के अंदर इजाफे की बात है, यानी ईमान की कैफियत के अंदर इजाफा है। मालूम हुआ कि ईमान में बढ़ोतरी होती है, लेकिन बढ़ोतरी काहे की, कैफियत की। इमाम अबू हनीफा ने यही फरमाया था, कैफियत में इजाफा होता है, नफ्स से ईमान नहीं बढ़ता। देखो यहां पर हलावत ईमान मिल रही है, यह हलावत ईमान अल्लाह पर ईमान का और अल्लाह के रसूल पर ईमान का, यानी गालिब ईमान का, गालिब मोहब्बत का यह नतीजा है। और यह नतीजा मिल रहा है तो क्या हलावत ईमान का मिल रहा है, तो मालूम हुआ कि इसके जरिए ईमान में यानी ईमान की कैफियत के अंदर इजाफा होता है। यह है हलावत ईमान। हलावत ईमान क्या है? इससे पहले आप यह समझ लीजिए कि मोहब्बत क्या है। इसमें मोहब्बत का जिक्र आया है, ऊपर की हदीस के अंदर भी मोहब्बत का जिक्र है। उलमा कहते हैं कि मोहब्बत ऐसी चीज की के इरादे का नाम है जिसको इंसान भलाई समझता है। यानी कोई अच्छाई, कोई खूबी, ऐसी चीज की तरफ इंसान का दिल मैलान करे और उधर चले और उसका इरादा करे, यह है मोहब्बत। अक्सर हजरात कहते हैं कि मोहब्बत की तारीफ करना बहुत मुश्किल है, ये एक ऐसी चीज है कि उसके लिए हमारे पास अल्फाज नहीं, अल्फाज कासिर पड़ जाते हैं। इसलिए कि वो चीज और वो कैफियत ऐसी है कि उसको हम बयान नहीं कर सकते, लेकिन समझ सकते हैं, समझ में तो आती है, लेकिन बयान करने से इंसान की जुबान और कलम कासिर रह जाता है। दुनिया में ऐसी और भी बहुत सारी चीजें हैं कि आप उसको बयान करना चाहें तो बयान नहीं कर सकते, लेकिन समझ लेते हैं। मैं आमतौर पर इसकी एक मिसाल देता हूं। एक आदमी ने कभी आम नहीं खाया था, उसने एक आदमी से पूछा, भाई आम कैसा होता है? उसने कहा बड़ा मीठा होता है। उसने कहा अच्छा मीठा होता है जैसे गुड़? उसने कहा नहीं नहीं गुड़ की तरह नहीं। उसने कहा शक्कर? उसने कहा नहीं शक्कर की तरह भी नहीं। उसने कहा कि जो है फिरनी की तरह? उसने कहा नहीं ऐसा भी नहीं। उसने कहा जर्दे की तरह? उसने कहा नहीं जर्दे की तरह भी नहीं। तो बहुत सारे नाम उसने लिए, पेड़े की तरह? उसने कहा नहीं। जामुन की तरह? उसने कहा नहीं। जो भी वो कहता है कहता ऐसा नहीं ऐसा नहीं ऐसा नहीं, वो कहता भाई ऐसा नहीं ऐसा नहीं ऐसा नहीं तो कैसा? वो कहता है कि भाई मुझे तो समझा नहीं सकता कि कैसा होता है, बहरहाल बहुत मीठा होता है, बड़ा लजीज होता है, बड़ा अजीब होता है। अरे कैसा होता है? खैर आओ भाई, तुम बहुत पूछ रहे हो, बड़े तालिब हो, चलो। अब वो घर को ले गया, आम रखा हुआ था, आम को काटा और उसके सामने पेश कर दिया, खाओ।
अब उसने शौक शौक से खाया, खाने के बाद जो है उससे पूछा, बता कैसा है? हाँ बहुत अच्छा है। अब बता कैसा है? गुड़ की तरह है? नहीं। उसकी तरह है? नहीं। उसकी तरह है? नहीं। किसी की तरह भी नहीं, वो तो बेनजीर है, अपनी तरह आप है। तो कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि उसको समझाना मुश्किल होता है, लेकिन समझ में आ जाती है। इसी तरीके पर उलमा कहते हैं कि अल्फाज कासिर हैं, कलम कासिर है, जुबान कासिर है, कि मोहब्बत की तारीफ की जाए लेकिन मोहब्बत समझ में आती है कि एक चीज होती है जो दिल के अंदर से कुछ अजीब सा जज्बा लेके उभरती है और किसी चीज की तरफ, किसी शख्स की तरफ, किसी जात की तरफ मायल हो जाती है। यह है मोहब्बत। मोहब्बत की कई किस्में हैं। अव्वलन इसकी दो किस्में हैं, एक मोहब्बत तबईया और एक मोहब्बत अकलिया। मोहब्बत तबईया वो है जो तबीयत के तकाजे से उभरती है, जैसे कि वालिदैन को बच्चों से मोहब्बत या बच्चों को वालिदैन से मोहब्बत, भाई बहनों की आपस में मोहब्बत। ये जो मोहब्बतें हैं ये तबई मोहब्बतें हैं, तबीयत का तकाजा है, बगैर सोचे, बगैर समझे, बगैर अकल के इस्तेमाल किए हुए खुद ब खुद अंदर से। दूसरी मोहब्बत है अकलिया। मोहब्बत अकलिया वो होती है जो अकल के तकाजे से उभरती है, यानी अकल को उसमें दखल होता है, अकल की समझ, अकल जब समझती है उस चीज से मोहब्बत करती है। और ये मोहब्बत अकलिया तीन तरह की है बुनियादी तौर पर, ज़ेली किस्में तो बहुत हैं। मोहब्बत तबईया, मोहब्बत अकलिया कभी किसी के कमाल की वजह से पैदा होती है, कभी किसी के जमाल की वजह से पैदा होती है, कभी किसी के अताव नवाज से पैदा होती है। ये तीन किस्में हैं। किसी चीज का हुस्न, खूबसूरती सामने आए तो इंसान की अकल का भी तकाजा होता है और वो उस चीज को चाहने लगता है। कभी तो तबीयत का भी दखल होता है इसमें, वो अलग बात है, लेकिन अकल का तकाजा भी होता है। अब दो चीजें आपके सामने रखी जाए, एक है बद शकल, एक है जो है अच्छी शकल। आपकी अकल किसे तरजीह देगी? जाहिर बात है कि जो अच्छी शक्ल है उसे तरजीह देगी। इंसान की अकल यही कहती है, इसीलिए चीजों को ढंग से रखा जाए, अच्छा रखा जाए, कपड़े अच्छे पहने जाए, ढंग से रहा जाए, चीजों को तरतीब से रखा जाए। और एक है बेढंगा रख दिया, अच्छा नहीं लग रहा है। अकल नहीं कहती कि अच्छा है, अकल उसी को अच्छा कहती है जहां तरतीब होगी, जहां सलीका होगा, जहां पर हुस्न होगा, जहां खूबसूरती होगी, जहां ढंग होगा, जहां रंग हो। यह इंसान की अकल का तकाजा है। दूसरी मोहब्बत है जो कमाल से पैदा होती है। किसी का कमाल इल्मी कमाल हो, अमली कमाल हो, या और किसी किस्म का कमाल हो, फनकारी हो, उसकी बुनियाद पर भी इंसान मोहब्बत करता है। हम बहुत सारे लोगों को मोहब्बत से देखते हैं, उनकी मोहब्बत हमारे कुलूब में होती है। क्यों? उनके इल्म की वजह से, उनके अमली कमालात की वजह से, या उनके अखलाक के कमाल की वजह से, और उनके फनकार होने की वजह से, चाहे वो मुसलमान हो चाहे गैर ही क्यों ना हो। चुनाचे बहुत सारे साइंसदान, बड़े बड़े अजीब अजीब किस्म के माहिरीन गुजरे, फनकार गुजरे, उनका भी नाम बड़ी अजमत के साथ, बड़ी मोहब्बत के साथ लिया जाता है। क्यों लिया जाता है? उनकी फनकारी की वजह से लिया जाता है। किसी के अंदर भी कोई ऐसी बात होगी तो वो बात, इसी तरह अखलाक के कमाल भी होता है तो उससे भी मोहब्बत की जाती है।
हातिम ताई का नाम आज तक जिंदा है। आपने देखा है हातिम ताई को? या आपके वालिद से या मां से कोई रिश्तेदारी है? कुछ भी नहीं, लेकिन कितनी अजमत और मोहब्बत के साथ हातिम ताई का नाम आज भी लिया जाता है। क्यों? उसके अखलाक की वजह से। अखलाक बड़ा बहुत बुलंद और बाला थे, इंसानियत की खिदमत उसने की, बड़ा मेहमान नवाज था। उसके वाकियात में लिखा है कि उस जमाने में एक कोई बहुत बड़ा रईस था, उसको ये बात पहुंची थी कि हातिम ताई बहुत बड़ा सखी है, उसकी सखावत की कोई नजीर, दूसरों के लिए अपनी चीजें कुर्बान कर देता है। तो उसने आजमाना चाहा, और उसे ये बात भी मालूम थी किसी भी जरिए से कि हातिम ताई के पास एक घोड़ा है बहुत भारी बड़ा अजीम, और वो उसको बहुत ज्यादा चाहता है, उससे प्यार करता है, उसकी बड़ी खिदमत करता है, उसको बहुत एहतियात से रखता है। उस जमाने में घोड़ा तो बहुत बड़ा माल था ना, जैसे आजकल औरतें रखती है ना जेवर, कैसा रखती है, घोड़े उससे ज्यादा कीमती समझे जाते थे उस जमाने में। तो घोड़ा और बहुत भारी, बड़ा अजीम, और जो है बड़ा खूबसूरत, और बड़ा उसका काम आने वाला। तो उसने अपने एक खादिम को बुलाया और एक खत लिखा। खत का मजमून यह था कि जनाब, मुझे मालूम हुआ है कि आपके पास एक घोड़ा है जो ऐसी ऐसी सिफात का हामिल है, मुझे किसी वजह से इस बात की ख्वाहिश हो रही है कि वो घोड़ा आप मुझे अता फरमाएं। ये उसका मजमून था, खुलासा मजमून। तो उसने वो मजमून लिखा और अपने वो खादिम जो जा रहा था उसको भी सुना दिया कि भाई ये है इसके अंदर, अब देखो आगे क्या होता है। अब उसके बाद खत वो लेकर पहुंचा। जब खत लेकर पहुंचा तो अरब का दस्तूर ये था कि मेहमान के जाते ही पहले उसे हाथ मुंह धुलाएंगे, आराम खाने में पहुंचाएंगे, मेहमान खाने में, फिर उसके खाने पीने का बंदोबस्त करेंगे, और फिर उसके बाद उसे आराम भी कराएंगे। आराम वाराम होने के बाद बातचीत, अब वो जान पहचान का हो या कोई अनजाना हो। अरब का दस्तूर ये था, अरब लोगों के अंदर मेहमान नवाजी का बड़ा अजीब सलीका था, पूछते तक न थे तुम कौन हो, कहां से आए हो, क्यों आए, बगैर किसी बात के पूछे, बस मेहमान आ गया अपने यहां उसकी खिदमत करना है, यह उनका तर्ज था। तो हातिम ताई के पास जब यह आदमी पहुंचा तो मेहमान जाते ही हस्ब दस्तूर उन्होंने खाने का पीने का और उसके आराम का सब का बंदोबस्त किया, और फिर जब वो सोकर आराम करके उठा तो फिर हातिम ताई उसके पास पहुंचे, और पहुंचने के बाद पूछा कि आप कहां से आए। फुलां जगह से आया हूं, फुलां साहब ने भेजा है, क्या मकसद से आना हुआ। उन्होंने खत पेश कर दिया, खत के अंदर जो मजमून था वो उन्होंने पढ़ा, पढ़कर एकदम परेशान। परेशानी जो होती है ना वो चेहरे से भी मालूम हो जाती है। तो जो ही खत पढ़ा तो उनका चेहरा अजीबोगरीब हो गया। तो वो आदमी समझा कि भाई ये तो वैसे ही सुनी सुनाई बात है, बड़ा सखी बड़ा सखी बड़ा सखी, ये देखो घोड़ा पूछते ही पूरा चेहरा ही बदल गया इसका, शायद ये देने राजी नहीं है इसलिए जो है चेहरे का रंग ही बदल गया इसका। खैर वो देखता रहा, चेहरे को पढ़ता रहा, ये खत पढ़ रहा था वो उसका चेहरा पढ़ रहा था। उसके बाद जब वो खत रखकर मुतवज्जे हुआ इसकी तरफ और कहा कि जनाब आप एक जो खत लेकर आए उसके अंदर एक मुतालबा लेके आए, लेकिन इस मुतालबे को पूरा करने से मैं कासिर हूं। अब उसे और यकीन आ गया कि मैं चेहरे से जो पढ़ रहा था अब यह तो खुद जुबान से बोल रहा है। फिर उसके बाद उसने वजाहत की और कहा कि बात दरअसल यह है कि इस वक्त वो घोड़ा मेरे पास मौजूद नहीं है, अगर मेरे पास इस वक्त वो घोड़ा होता तो जरूर मैं पेश कर देता, लेकिन परेशानी की बात यह है कि वो घोड़ा मेरे पास मौजूद नहीं।
फिर उसके बाद उसने वजाहत की और ये वजाहत सुनकर आपको अंदाजा होगा उसकी सखावत का। उसने कहा बात यह है कि जिस वक्त आप मेरे यहां मेहमान बनके अभी तशरीफ लाए तो यहां पर कोई घोड़ा मौजूद नहीं था, वही एक घोड़ा मौजूद था, आपके आने से आपके इस्तकबाल में उसको ज़बह कर दिया गया। अब मैं कैसा इसको पूरा कर सकता हूं। तब उसने कहा वाह वाह वाह, एक घोड़ा देने से भी ज्यादा बात हो गई बड़ी, एक तो है दे दे और ये कहे ज़बह करके खिला डाले, ये तो सखावत की इंतहा हो गई। तो भाई ऐसे लोग थे, बात कहीं से चली कहीं आ गई, क्या हो रही थी बात? हाँ ये बोल रहा था कि देखो हातिम ताई से मोहब्बत, क्यों ये हाल है उसका, ये अखलाक। तो इस तरह कुछ लोगों के अखलाकी कमाल से, कुछ लोगों के इल्मी कमाल से, कुछ लोगों के जो है अमली कमाल से इंसान मुतासिर होता है और उसकी अकल जो है तकाजा करती है कि इससे मोहब्बत करना चाहिए। यह है मोहब्बत कमाल के जरिए पैदा होने वाली, और एक है अता व नवाज से पैदा होने वाली। कोई आपके ऊपर एहसान करता है, कुछ आपको देता है, खिलाता है पिलाता है पालता है पोसता है, रुपये देता है पैसे देता है, या और किसी मौके पर हदीये तहाई भेजता रहता है, तो भाई ये तो वो चीज है कि अगर पहले से मोहब्बत ना हो तो भी मोहब्बत पैदा हो जाती है। आपने सुना होगा कि हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के जमाने में उनका एक मुखालिफ था, वो मुखालिफ हमेशा उनकी गीबत करता बुराई करता, उसकी मजलिस में एक साहब जाया करते थे और वो हसन बसरी की खिदमत में भी आते थे और आकर बताते हजरत उन्होंने आज आपके बारे में ऐसा कहा ये कहा वो कहा, रोजाना कुछ ना कुछ बयान करते रहते। जब भी वो आकर कुछ सुनाते तो हसन बसरी एक तोहफा देकर भेज देते कि उनको मेरी तरफ से दे देना, कभी इतर दे दिया कभी तौलिया दे दिया कभी जूता दे दिया कभी टोपी दे दी कभी कपड़ा दे दिया कभी खाने को कोई चीज दे दी। चंद दिनों तक ये सिलसिला चलता रहा, उसके बाद वहां गीबत का दरवाजा बंद हो गया, गीबत के बजाय अच्छाई करनी शुरू कर दी। वो आदमी अब आकर ये सुनाने लगा कि हजरत अब तो आपकी तारीफ करने पे आ गए, आज उन्होंने आपके बारे में ये बुलंद अल्फाज कहे, आज उन्होंने ये अल्फाज इस्तेमाल किए, आपके यूं अखलाकी कमालात को गिनाया। उन्होंने सुना और कहा अच्छा ठीक है ठीक, अब कोई तोहफा वफा कुछ नहीं दिया। तो उसने कहा हजरत पहले तो आप उनको तोहफे देते थे, अब तोहफा ही नहीं दे रहे, बुराई करते थे तो तोहफे देते थे और अब अच्छाई करते हैं तो तोहफे नहीं देते। उन्होंने कहा पहले वो बुराई करते थे तो गोया अपनी नेकियां मेरे हिस्से में डाल देते, जब वो नेकियां मुझे दे रहे हैं आखिरत में काम आने वाली तो मैं दुनिया का तोहफा ही उनको दे देता था कम से कम चलो, लेकिन जब वो मेरी अच्छाई बयान कर रहे तो मुझे तो कुछ नहीं मिल रहा है, हवाई फायरिंग हो रही है, उससे मुझे क्या फायदा है, मेरी आखिरत में मुझे क्या फायदा है, इसलिए मैंने तोहफा देने बंद कर दिया। ये हजरात हकीकत पर निगाह रखने वाले थे। अल्लाह ताला हम लोगों को इन्हीं हजरात के नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। तो बहरहाल मैं बोलना चाह रहा था कि देखो पहले उनकी अदावत तब्दील हो गई अब मोहब्बत में तोहफे की वजह से, तो कुछ देना लेना तोहफे तहाइफ या कोई खिदमत और ये चीज होती है कि अकल का तकाजा होता है कि ऐसा आदमी काबिल मोहब्बत, इसको कहते अता व नवाल। ये तीन बुनियादी किस्म है, और फिर उसके बाद इसी में एक ईमानी मोहब्बत भी होती है, एहसानी मोहब्बत भी होती है, ये भी ईमान, ये जो है अकली तकाजे हैं। एक आदमी का जो है ईमान का कमाल, एक आदमी का कोई बुलंद और बाला मकाम दीनी एतबार से वो भी तकाजा करता है। ये इन्हीं किस्मों की ज़िमनी किस्म है, इसलिए मैंने उसको अलग नहीं बयान किया, ये भी अकल का तकाजा। जब आपने ये समझ लिया तो अब यहाँ पर एक सवाल है कि यहाँ पर अल्लाह और अल्लाह की रसूल की मोहब्बत का जो जिक्र किया गया है, इस मोहब्बत से मोहब्बत कौन सी मोहब्बत मुराद है, मोहब्बत अकली मुराद है या मोहब्बत तबई मुराद है? बाज़ उलमा ने मोहब्बत तबईया को मुराद लिया है, बाज़ उलमा ने मोहब्बत अकलिया को मुराद लिया है, लेकिन
बेशतर उलमा की तहकीक और मुहक्किकीन हजरात का कहना यह है कि ऐसे मौके पर मोहब्बत अकली मुराद होती है, मोहब्बत तबई नहीं। इसलिए कि मोहब्बत तबई जो होती है वो गैर इख्तियारी होती है, उसमें इख्तियार को कुछ दखल नहीं। जैसे कि बाप और बेटे में मोहब्बत वो गैर इख्तियारी है, और जिस बात का इंसान को मुकल्लफ किया जाता है वो चीज गैर इख्तियारी नहीं हो सकती, वो इख्तियारी होनी चाहिए। लिहाजा यहां मोहब्बत तबईया मुराद नहीं बल्कि मोहब्बत अकलिया मुराद है। अब यह मोहब्बत अकलिया अल्लाह पर आप फिट करें, रसूलुल्लाह पर फिट करें, पूरी तरह फिट, जमाल में देखो, कमाल में देखो, अताव नवाल में देखो, अल्लाह पर रसूल पर ये सारी बातें अला वजहिल अतम व अकमल मुंतबिक हो जाती है। अल्लाह से ज्यादा हुस्न जमाल वाला कौन, जिसने सारी दुनिया को हुस्न जमाल अता किया, सूरत को हुस्न दिया, चांद को हुस्न दिया, इस कायनात को हुस्न दिया, और मर्दों और औरतों को हुस्न दिया, जानवरों को हुस्न दिया, वो हुस्न देने वाला कितना बड़ा हसीन हो। इसलिए अल्लाह के सिलसिले में भी जो है यह बात सादिक आती है, अल्लाह के रसूल के बारे में भी सादिक आती है। इसलिए कि आपका जो हुस्न जमाल था वो भी बेनजीर था। और दूसरा कमाल, कमाल में क्या शुबा, अल्लाह के कमाल में पूरी कायनात का जर्रा जर्रा अल्लाह के कमालात बता रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमाल में क्या शुबा, वह भी सब कुछ मौजूद। इसी तरह अता व नवाल, अल्लाह तो हमें क्या क्या दे रहा है, हमारा वजूद खुद अल्लाह का अता करना, इस वजूद के अंदर रखी हुई बेशुमार नेमतें, बेशुमार किस्म की खूबियां और कमालात, ये अल्लाह की तरफ से दी गई नेमतें, आंख की नेमत, जुबान की नेमत, कान की नेमत, दिल दिमाग की नेमत, एक एक नेमत भी वो जिसका दुनिया में कोई मुकाबला नहीं, कोई बदला नहीं। फिर रोजाना खाना पीना, ये हवाएं, ये रोशनियां, क्या क्या गिनोगे, इन तौद्दु नेमत अल्लाह ला तुहसुहा, अल्लाह की नेमत को शुमार करना चाहो तो मुमकिन नहीं है कि तुम शुमार। तो इस तरह अल्लाह ताला की जानिब से सब कुछ है, अता व नवाल, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी, उम्मत के लिए आपने क्या क्या किया, आपके जरिए हमें कुरान मिला, आपके जरिए हमें अल्लाह मिला, आपके जरिए हमें दीन मिला, आपके जरिए हमें अखलाक मिले, आपके जरिए हमें तहजीब मिली, आपके जरिए उलूम मिले, आपके जरिए फुनून मिले। आज कायनात के अंदर इल्म की रोशनी पाई जा रही है तो वह अल्लाह के नबी का तुफैल है, और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की अहादीस उसके जरिए रोशनी है। वरना तो अल्लाह के नबी के आने से पहले आप बताओ साइंस को भी कोई तरक्की न थी, टेक्नोलॉजी के उलूम व फुनून भी कहीं मौजूद न थे। अगर इनको वजूद मिला और इनको जहूर मिला और जहूर के बाद इनको तरक्की नसीब हुई तो वह हमारे नबी अलैहिस्सलाम के लाहवे उल इल्म फन का नतीजा है। इसीलिए सबसे पहले इस फन में आगे बढ़ने वाले वो लोग थे जो अंदलुस के मुसलमान, दीगर इलाकों से भी वहां पर आए, वो उलूम पैदा किए, वो टेक्नोलॉजी की चीजें पैदा की, ईजादात पैदा किए, नए नए इंकिशाफात पैदा किए, जिसकी नजीर कहीं मौजूद नहीं। और आज भी जो कुछ इल्म पाया जाता है, बड़े बड़े अंग्रेजों ने अपनी किताबों के अंदर, यूरोपी मुहक्किकीन ने, मुअर्रिखीन ने अपनी किताबों के अंदर वजाहत के साथ में लिखी है कि पूरी दुनिया को रोशनी इल्म की अगर अता की है तो मुसलमानों ने अता की। मेरे पास किताबें मौजूद हैं, हवाले मौजूद हैं, यह बात बिल्कुल वाज है। बाद में इन लोगों ने इन चीजों पर कब्जा करके इनको जरा आगे पीछे कर इनको दुनिया के अंदर राइज किया है, वरना तो इसकी बुनियादी जो चीजें हैं वो सब के सब मुसलमानों की तरफ से हैं, मुसलमानों की इजादात हैं, मुसलमानों की तहकीकात हैं, इल्म तिब है और मुख्तलिफ उलूम व फुनून है, इन सब के अंदर वो महारत दिखाई मुसलमानों ने कि उससे पहले इसका कोई भी तसव्वुर न था। बल्कि उससे पहले तो यूरोप का हाल ये था कि यूरोप के अंदर कोई साइंसी तहकीक बयान करता तो उसे कत्ल कर दिया जाता। पोप का जमाना था, पापाइयत का दौर था,
पापाइत के दौर में गुंजाइश न थी कि कोई सही तहकीक पेश करता, कोई इल्मी कारनामा अंजाम देता, कोई इंकशाफ पेश करता, कोई ईजाद पेश करता। वो कहते थे ये सब चीजें दीन है, हमारे दीन के खिलाफ है। इसलिए पोप का हुक्म होता था जो भी कोई ऐसी नई तहकीक लेके आया है उसको जला दो, उसको कत्ल कर दो। और बहुत ही अजियतनाक अंदाज पर उनको कत्ल किया जाता था, जिसका तसव्वुर करते हुए भी रोंगटे खड़े हो जाते हैं। तारीख भरी हुई है, मुअर्रिखीन ने बहुत कुछ लिखा है इसके बारे में पापाइत के दौर में। और पापाइत के इसी दौर ने ईसाइयों को ईसाइयत से बगावत पे मजबूर किया, उन्होंने ईसाइयत से बगावत की। कई फिरके बाद में वजूद में आए, और फिर आज तो ईसाइयत नाम की कोई चीज ही मौजूद नहीं है। ईसाइयत खाली खानापुरी के लिए रखी गई है, वरना तो उसके पढ़ने, उसके लिखने, उसके समझने, उसकी तहकीक, इसमें सिर्फ उनका कारनामा क्या है वो बता देता हूं। उसको वो अगर पढ़ते हैं तो सिर्फ इस्लाम के मुकाबले के लिए पढ़ते हैं, वरना तो अमल के लिए कोई भी उसको नहीं पढ़ता। आज पूरे का पूरा अमेरिका, पूरे का पूरा यूरोप, पूरे का पूरा बर्तानिया, ये सब का सब मुल्हिद ईसाइयत को मानने वाला है। वो ईसाइयत नहीं जो अल्लाह की तरफ से आई, वो ईसाइयत नहीं जिसमें अल्लाह का तसव्वुर, वो ईसाइयत नहीं जिसके अंदर नबियों का तसव्वुर, वो ईसाइयत नहीं जिसके अंदर अखलाकी तालीमात। इनके यहां तो बस एक मुल्हिदाना एक चीज है और कुछ नहीं। तो बहरहाल भाई बताना यह है कि इस हदीस पाक में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन बातें पेश की। उसके अंदर पहली बात यह कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत गालिब हो, और गालिब होने की तीन वजूहात जो भी हो सकती है वो आपके सामने जिक्र की गई, और ये अकली वजूहात है। ज्यादा मालूम हुआ अकली मोहब्बत अल्लाह से, अल्लाह के रसूल से ज्यादा होनी चाहिए। लेकिन जब आदमी अल्लाह और अल्लाह के रसूल से अकली तौर पर मोहब्बत करना शुरू कर देगा तो नतीजतन वो तबई मोहब्बत तक पहुंच जाए, चलते चलते उसके अंदर यही बात पैदा हो जाए। तो कम से कम अकली मोहब्बत हो, जब वो चलेगी तो चलते चलते मोहब्बत उसको पहुंचा देगी तबई मोहब्बत पर, और ये तबई मोहब्बत ऐसी हो जाएगी कि वालिदैन की और दीगर और चीजों की मोहब्बत पर गालिब आके रह जाएगी। ये है पहली बात। बाकी बातें और कुछ चीजें इसके बारे में और हैं जिसको इंशाल्लाह कल अर्ज किया जाएगा। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह।